छोटे बच्चों को मुस्बत अंदाज में नजमो जब्त का पाबंद कैसे करें 18 से 24 माह की उम्र पर लागू एक साल की उम्र से शुरू करके बच्चे अपनी जिस्मानी और जबानी सलाहियतों में तरक्की करते हैं अगरचे उनका मनत उस्तदलाल और कुत फैसला अभी तक ना पुख्ता है वो अपनी हदूद जाँचना शुरू कर देते हैं नापसंदीदा रवैया रूनुमा होता है और इस वजह से आपकी रहनुमाई वाकई अहम है मुस्बत नज्म की दर्ज जेल कलीदी उसूल परवरिश को आपके लिए आसान और खुशगवार बना देंगे एक पसंदीदा रवैये की हौसला अफजाई और तारीफ करें आपको अपने बच्चे के मुस्बत रवैये के लिए उसकी हौसला अफजाई और नापसंदीदा रवैया दुरुस्त करने की जरूरत है फिर वो सीख सकता है कि कौन सा रवैया पसंदीदा है और कौन सा नहीं जूलियन अपनी तरफ लुढ़काई हुई एक गेंद उठाता है और उसे फुटबॉल के खेल में बच्चों को वापस कर देता है जूलियन ने जो कुछ किया उसे देख कर वालिद साहब उसकी तारीफ करते हैं दो सादा उसूल मुरतब करें तय करना आपके बच्चे को आपकी तवत समझने और उन पर अमल करने में मदद करता है एक ही वक्त में आपको उसका रोल मॉडल बनने की जरूरत है डैड जूलियन को स्लाइड पर खेलने देने से पहले उसके साथ कुछ उसूल तय करते हैं जैसे दो बार खेलने के बाद घर जाना है तीन उसूलों पर अमल करने के लिए रहनुमाई करें जब आपका बच्चा उसूलों की नाफरमानी करता है तो आपको पुरसुकून रहने की जरूरत है चेहरे के सख्त तासुरात के साथ उसे नहीं कहें और नहीं का इशारा करें इसका मतलब ये नहीं है कि आपको चीखने की जरूरत है जूलियन जमीन पर बैठ जाता है और स्लाइड पर खेलने वाले दूसरे बच्चों के खेल में रुकावट डालता है म उसे उठने और रास्ता ना रोकने को कहती हैं। अगर बच्चा उसूल सुनता है और उन पर अमल करता है तो अपने बच्चे की तारीफ करना याद रखें चार खतरनाक हरकतों को फौरी तौर पर दुरुस्त करें अपने बच्चे की खतरनाक हरकतें फौरी तौर पर रोकें। स्लाइड नीचे फिसलने के बाद जूलियन सीढ़ियों की बजाय स्लाइड पर चढ़ने की कोशिश करता है अम्मी उसे रोकती हैं। वो परेशान नज़र आता है और गुस्से में फेंकने लगता है जब छोटे बच्चे नाफरमानी करते हैं और तैश में आते हैं आप उससे निमट सकते हैं जैसे सादा खलफिशार के जरिए मुस्बत नज्मो जब्त का मतलब है अपने बच्चों को अच्छा सलूक करने में मदद करने के लिए ताक़ीदी और गैर नुकसानदेह तरीके इस्तेमाल करना तमाम देखभाल करने वालों की तरफ से मुश्तर का कोशिश उसकी कामयाबी और तासीर में हिस्सा डालती है मज़ीद जानने के लिए बर करम हमारी वेबसाइट डब्ल्यू पर तशरीफ लाएं। ये वीडियो डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की फैमिली हेल्थ सर्विस की तरफ से तैयार की गई है